नमस्ते विद्यार्थियों, मैं आपके सामने पशु पक्षियों की बोली तथा अन्य आवाज़ें लेकर आ रहा हूँ। जैसे चिड़िया चहचहाती है, हाथी चिघाड़ता है, शेर दहाड़ता है, बाघ गर्राता है, मेंढक टर्राता है, ऊंट बलबलाता है, बंदर किकियाता है, पपीहा पी पी करता है, बकरा बौं बौं करता है, भालू खौं खौं करता है, कबूतर गुटरगू करता है, चूहा चू चू करता है, भेड़ मै मै करती है, तोता टैं टैं करता है, सांप फुफकारता है, उल्लू घुघुआता है, भौरा गुनगुनाता है, गाय रंभाती है, गधा रैंकता है, मुर्गा कुकड़ुक कूं करता है, सियार हुआ हुआ करता है, कौवा कांव कांव करता है। धन्यवाद।